Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe? अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सभी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल वेला सभी। आज हमारा बॉर्थ में ऑफिशियली जिसे कहते हैं कि आप पहला दिन ही गए, क्योंकि कल तो आके हम सेटल हो रहे थे, तो आज हमारा चिल मिल का प्रोग्राम है। तो सबसे पहले अभी मैं नाश्ता करने लगा हूँ। नाश्ता करके थोड़ा सा वॉक करके हम लोग जाएंगे स्विमिंग पूल में। स्विमिंग पूल के बाद हम यहाँ से बाहर निकलेंगे। मौसम ज़्यादातर यहाँ पे आज क्लाउडी है और बारिश का बता रहे हैं, अल्लाह करे ना हो। तो बाकी हम लोग यहाँ पे जो रात को सोने का सिस्टम है, इनके जो मैट्रेस होते हैं बहुत ही हल्के क्वालिटी के होते हैं। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं तो अगर तो एयर मैट्रेस लाएं तो वो भी ठीक है, वरना आप अगर कोई चादर वगैरह या इस तरह की चीज़ लें और आप नीचे यहाँ पे सो सकते हैं, इतनी जगह होती है तो 2 से 3 बंदे यहाँ पे सो सकें। तो चलें, ये नाश्ता मेरा आ गया। ये जी हमारा नाश्ता, और ये देखिए जी ऑमलेट और ये हमने 2 टोस्ट लिए, 2 टोस्ट के अंदर एक के अंदर हमने जैम लगा लिया। और नाश्ते का सामान आप साथ ला सकते हैं, नाश्ता आप यहाँ बना सकते हैं। उसके अलावा अगर आप प्लान कर रहे हैं कि खाना आप यहाँ के बनाएंगे तो वो इतना अच्छा आइडिया नहीं है। खाना आप बना के लाएँ, माइक्रो में गर्म करके रखाएँ, या आप एयर फ्रायर ला सकते हैं। यहाँ पे बिजली पानी सब गैस ये सब कुछ होता है, फ्रिज है। तो चलें अगले स्टॉप पे मिलते हैं आपसे जी। तो अभी हम वापस आ गए हैं जनाब स्विमिंग पूल से। स्विमिंग पूल पे अलाउ नहीं था कि हम वीडियो कोई बनाएं या तस्वीरें लें, तो जब वो मना करते हैं तो इसका मतलब है फिर हम नहीं करते। तो अब वापस हम आ गए हैं, काफ़ी ज़्यादा हमने एक्सरसाइज कर ली, और जिसके बाद हम ये खाने लगे हैं, और इसके बाद हम जाएंगे सीधा बीच पे, क्योंकि अभी थोड़ी सी धूप निकल आई है, थोड़ा सा चांस है कि हम एंजॉय कर लें। उसके अलावा लग नहीं रहा कि 3 दिन यहाँ बारिश लिखी है, लेकिन हम भी इतने ढीठ हैं कि बारिश हो कुछ भी हो घर नहीं जाएंगे जी। तो अभी हमारा पूरा जो सा कारवान वो तैयार हो गया, देखिए पीछे भट्टी साहब भी आ गए। तो अब हम जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं हम? बोर्थ बीच। हम बोर्थ बीच जा रहे हैं, और फिर एक और बीच भी है, वो भी हम विज़िट करेंगे। तो प्रोग्राम हमारा कोई टाउन सेंटर भी फिरने का है, लेकिन मोस्ट लाइकली यहाँ पे जल्दी बंद होते हैं, शायद हमारा प्लान ना बन पाए। तो चलिए चलते हैं। I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? अच्छा, अभी हम बीच पे पहुंच गए, और बीच पे बहुत हवा चल रही है, और यहाँ से काफ़ी पीछे से आपको चल के आना पड़ता है। ये सारा रास्ता है, तो आई मीन ये नेचर रिजर्व एक है, लेकिन आई डोंट थिंक ये कोई बहुत अच्छा ऑप्शन है। चलो अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। अब माशाल्लाह जी ये जगह पे हम आए थे, ये एक नेचर रिजर्व है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग आए थे, और यहाँ हम लोगों ने थोड़ा सा किया ये कि ये देखें आप, ये जो तंबू है इसी को हमने सेट किया, हमने कोई और काम नहीं किया। तो अब हमारा प्लान ये है कि हम आगे जाएंगे, और यहाँ से हम एक और थोड़ा सा पास में ही बीच है, उधर जाके देखते हैं वहाँ के क्या हालात हैं।
इसकी जो लोकेशन है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, तो वो आप देखिएगा। देख कितना लंबा चक्कर है उधर जाने के लिए दूसरी वहां से वो जाना पड़ता है। 45 मिनट की ड्राइव थी वहां से पार जाने के लिए। मेरे 20-25 मिनट इधर 20 मिनट उधर। बाहर मर्थ ना चलें कल? नहीं दूर है, फायदा ही नहीं है। एबर्ट्सविथ देखो कोई क्या हुआ कनेक्शन। मुनीब भाई आ रहे हैं। टैक्सी वाले इधर से लेफ्ट होना है। Ready? Ready, 1, 2, 3, 4. जी तो अभी हम बड़ी मुश्किल में आ गए हैं। ये हमारे देखें जी मुनीब भाई हैं, बेचारे बड़ी मुश्किल से वहाँ जा रहे हैं। ये हमारे बूटा जी हैं, देखें कैसे खुश हैं। बैंड बड़ी बड़ी है, इनसे ऊपर नहीं चढ़ा जा रहा। और सांस भाईजान आप रुक रुक के ले रहे हैं। ये देखें, ये पीछे कौन आ रहा है अभी आपको दिखाते हैं। ये देखें चला नहीं जा रहा, कसम उठाई है ऊपर नहीं आना। जल्दी चलो ना भाई। सांस की क्या हालत है आपकी? सांस शुरू हो गया। सांस शुरू हो गया। चलो जी तो जनाब ये हमारे पीछे व्यू देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। आई मीन इतना तबाही व्यू है कि बोर्थ जो है आप ज़रूर आएँ। और बाकी डिपेंड करता है कि आप रहते कहाँ पे हैं, लेकिन आने का मैं ज़रूर कहूँगा कि एक बार ठहरा ज़रूरी है। अभी हम अंदर जाके देखेंगे कि यहाँ पे अंदर ये शो बार और कुछ रेस्टोरेंट और स्विमिंग पूल है। और दिन के टाइम पे ये होता है कि बच्चों का 5 बजे यहाँ पे कोई बच्चों के लिए वो लोग एक्टिविटी करते हैं, तो अगर आप आना चाहें बच्चों को भी लेके आएँ। लेकिन बच्चों को मेरा ख्याल है शाम को 5-7 बजे के बाद बच्चों की एंट्री नहीं है, तो फिर वो बच्चों का एंटरटेनमेंट उस वक्त ख़त्म हो जाता है और खाली 18+ एंटर हो सकते हैं। तो चलें अंदर जाके देखते हैं अंदर क्या है। ये जा रहे हैं, ये नहीं देख रहे गेम्स किस साइड है, ये देख रहे हैं कि वो शो बार क्या है। ये सारे उस साइड जा रहे हैं। ये थी आज की वीडियो, और आज की वीडियो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूरी है, और बेल का बटन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पे मिल सके। थैंक यू।